सूद से पैसे लेते हो। लोगों को तो पता है कि मैं सूद का धंधा करता हूं, लेकिन तुम्हारी तो शराफतों की चादरें तुम पर अभी भी है। मैं वाज़े कर दूंगा लोगों से कि तुमने मुझसे सूद से पैसे लिए हैं। खातून ने कहा, हबीब हमारे पास पैसे नहीं है, कई दिन का फाका है, लेकिन मेरे शौहर तुम्हारे ही लिए इंतजाम करने के लिए गए हैं, खुदा के लिए टल जाओ यहां से। हबीब ने कहा, तुम्हें नहीं पता कि जब तक कि मैं लेता नहीं टलता नहीं। अल्लाह अकबर। उस खातून ने कहा, खामोशी से चले जाओ, मैं काम करती हूँ, 3